हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रदीप। हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप मेरे हाथों में देख रहे हैं, ये है दोस्तों कच्चा अमरूद। अब आप भी सोचें कच्चे अमरूद का क्या काम। दोस्तों, मैं कल ही खेत में गया था, वहाँ से अमरूद तोड़ के लेके आया था, ये भी कच्चा अमरूद। दोस्तों, हम इस कच्चे अमरूद से बहुत ही ज़बरदस्त दवाई बनाने वाले हैं। अब आप सोचोगे कच्चे अमरूद से कैसी दवाई। दोस्तों, हम बताएंगे आपको। दोस्तों, कच्चे अमरूद से बनेगी सूखी खांसी की दवाई। ठीक है दोस्तों, सूखी खांसी दोस्तों, जिसमें बलगम वगैरह बिल्कुल भी नहीं होती, सूखी खांसी होती है। दोस्तों, कच्चे अमरूद से इतनी ज़बरदस्त दवाई बनती है कि 100 का 100% इसमें आराम लगता है। दोस्तों, इस कच्चे अमरूद से दवाई हम बनाएंगे कैसे। दोस्तों, हम पूरा तरीका बताएंगे आपको। हमारी वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, सूखी खांसी अक्सर हो जाती है, छोटे बच्चों को भी हो जाती है और बड़ों को भी हो जाती है। और दोस्तों, वो बहुत लंबे समय तक हमें जकड़े रखती है। दोस्तों, सूखी खांसी बहुत आसानी से जाने वाली नहीं होती। तो दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री का इलाज है दोस्तों, सूखी खांसी का। 100% काम करने वाली दवाई है दोस्तों ये कच्चा अमरूद। दोस्तों, इस कच्चे अमरूद को क्या करना है, कैसे इसकी दवाई बनानी है, दोस्तों स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे। वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। हाँ दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी जो वीडियो है, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपके मन में कोई सुझाव है तो आप सुझाव भी दे सकते हो हमें। दोस्तों, अगर हमसे कोई गलती हो भी जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि दोस्तों हम अपनी गलती को सुधारें। क्योंकि दोस्तों, आप लोगों की वजह से तो हम इतना कुछ मेहनत कर रहे हैं। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ठीक है दोस्तों, आइए अब हम बताते हैं कि कच्चे अमरूद से दवाई कैसे बनाएंगे सूखी खांसी की। ठीक है दोस्तों, और सबसे बड़ी बात, इस दवाई को दोस्तों चाहे हम छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, या कोई यंग हो या फिर बुजुर्ग हो, सभी को हम इसके द्वारा बनाई गई दवाई दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों, छोटा बच्चा 3 साल, 2 साल, 2.5 साल, 2.5-3 साल से के बच्चे को भी हम दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, 2-2.5 साल के बच्चे को भी हम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब हम बताएंगे कि इसकी दवाई कैसे बनानी है। दोस्तों, इस कच्चे अमरूद को आप लोगों ने कच्चा अमरूद लेना है। कच्चे अमरूद को दोस्तों हमने आग में दबाना है। हाँ दोस्तों, ध्यान रहे कि गैस पे मत पकाना इसको। दोस्तों, हमने कोयले, या तो हम कोयला ले सकते हैं, कोयले की आग बनाकर बहुत तेज लो बनाकर उसके अंदर हमने दाब देना बीच में। दोस्तों, जैसे ही ये भुन जाएगा तो ये काला काला हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अगर कोयला नहीं है तो दोस्तों हम गोबर के उपले भी ले सकते हैं। गोबर के उपलों के बीच में हम आग लगा के, जब उसकी लो अच्छी हो जाए तो उसके बीच में हम इसको दबा सकते हैं दोस्तों। और जब ये अच्छी तरह से पक जाए, पकने के बाद दोस्तों ये काला हो जाएगा, उसके बाद हमने इसको निकाल लेना है। ठीक है दोस्तों, आइए अब हम इसको करके दिखाते हैं दोस्तों। उसके बाद हम बताएंगे दोस्तों इसकी दवाई कैसे बनानी है। ठीक है दोस्तों, पहले अब हम इसको भून लेते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए चले हमारे साथ। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, कैसे इसकी दवाई लेनी है, कितने टाइम लेनी है। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, अमरूद भूनने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा दोस्तों, अंदर से नरम और ऊपर से पूरी तरह से भुन जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हमने इसको आंच में से बाहर निकाल लेना है दोस्तों, और इसको हमने अच्छी तरह से पीस लेना है। ठीक है दोस्तों, आइए हम पीसते हैं। ये देखें, अच्छी तरह से मैश करने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा। और एक बात का ध्यान रखना है दोस्तों, हमने एक बात का ध्यान रखना है, जब भी हम इसको पकाएंगे, हमने मान लो हमारे पास कोयले की आंच है तो उसमें लगभग 5 मिनट ही इसको पकाना है। और अगर हमारे पास उपलों की आंच है तो उसमें लगभग 6 से 7 मिनट तक पकाएंगे। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों
पकाना तभी है जब, जैसे हमने कोयलों की आंच लगाई है, कोयलों में आग लगाई है दोस्तों, उसका जब तक धुआं नहीं निकल जाता, पूरा धुआं निकल जाए, तब ही अमरूद को उसकी आंच के बीच में दबाना है। ऐसे ही उपलों में करना है दोस्तों। उपलों की जब तक धुआं न निकल जाए तब तक इसको नहीं दबाना है, उनके बीच में नहीं। जब उनका धुआं पूरी तरह निकल जाए तब ही अमरूद को हमने आंच में दबाना है दोस्तों। अब दोस्तों आइए बताते हैं इसको लेने का तरीका। दोस्तों शाम को सोते समय, चाहे छोटा बच्चा हो, 2 साल का बच्चा हो या बड़ा हो, शाम को सोते समय दोस्तों इसको थोड़ा सा लेकर 2 से 3 ग्राम लेकर रात को इसको निगल के ऊपर से दूध भी पी सकते हैं और सो जाना है दोस्तों। उसके बाद पानी में ठंडा पानी वगैरह नहीं पीना है, ठीक है दोस्तों। सोते समय दोस्तों इसको हमने 2 से 3 ग्राम लेना है। छोटा बच्चा हो तो 1 से 1.5 ग्राम दे दें, बड़ा आदमी हो तो 2 से 3 ग्राम दे सकते हैं। इसको दे के दोस्तों ऊपर से दूध पीना, दूध पी लें और सो जाएं दोस्तों। ऐसे 4 से 5 दिन करें, ठीक है दोस्तों, आपको खुद ही आराम लगेगा, ठीक है दोस्तों। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। अगर कोई आपके मन में सुझाव है तो दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और दोस्तों कमेंट में हमें ये भी जरूर बताया करें कि हमारी वीडियो आपको कैसा लगा है, ताकि हमारा और भी हौसला बढ़े दोस्तों, और भी अच्छी तरीके से हम आपके लिए वीडियो लेकर आते रहें नए नए तरीकों के साथ, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें दोस्तों। मैं देख रहा हूं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है दोस्तों। थैंक यू।